नमस्ते। मौसम बदल रहा है। अभी संधि काल आ गया है और जब भी मौसम बदलता है तो हमारे रोग प्रतिरोधक जो क्षमता है, जो हमारी इम्यूनिटी है, वो अक्सर कम हो जाती है और सर्दी, ज़ुकाम, एलर्जीज़, पेट खराब, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हमारे आने लग जाते हैं। तो आज मैं आपको एक बहुत सरल उपाय बताऊंगी जो करने से आप इन सब चीज़ों से बचे रहेंगे। और अगर आपको ये समस्याएं हो गई है तभी भी आपको ये जल्दी ही आपको ठीक कर देंगी। तो देखिए, सिर्फ दो चीज़ें जो हमारी रसोई में ही होती हैं, इससे हम लोग 2-3 प्रकार के उपाय करेंगे। अब ये देखिए, ये है अदरक और ये है कच्ची हल्दी। अब सबसे पहले मैं बताती हूँ कि अदरक और कच्ची हल्दी की चाय बनाना। दोनों को आधा आधा इंच आप ले लीजिए, अदरक को और हल्दी को, और इसको अच्छी तरह धोकर उसमें कूट लीजिए, हल्का हल्का अच्छे से कूट लीजिए इमामदस्ते में। और जैसे हम चाय बनाते हैं वैसे 1 कप पानी लेकर उसमें ये दोनों चीज़ें डाल दीजिए और उसको चाय की तरह अच्छी तरह पकाइए। पानी थोड़ा सा ज़्यादा लीजिए क्योंकि वो कुछ देर पकाने से वो पानी कम हो जाएगा, इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा पानी लीजिए और उसको अच्छी तरह पका लीजिए जब तक इसमें हल्का सा पूरा रंग नहीं आ जाता। बस उसके बाद इसको 1 कप में छान लीजिए और उसको थोड़ा ठंडा होने दीजिए। और उसके बाद 1 चम्मच उसमें आप शहद मिला लीजिए। शहद मिलाकर अपने टेस्ट के हिसाब से 1 से 1.5 चम्मच आप मिला सकते हैं। उसको मिलाकर आप चाय की तरह सिप सिप करके पिएंगे। तो ये हो गई हमारी चाय। अब दूसरा जो आइटम है वो है इन ज़्यादा सारा ले लीजिए, कम से कम 25 ग्राम या 50 ग्राम की मात्रा में दोनों को, अदरक को और हल्दी को एक समान मात्रा में ले लीजिए और इनके छील कर अच्छी तरह से धोकर इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए। छोटे टुकड़े करने के बाद इसमें आप ये नींबू का रस आप मिला लीजिए ताकि वो अच्छी तरह से ऊपर तक कवर हो जाए। अच्छी तरह से नींबू का रस उसमें मिलाकर उसमें फिर आप नमक डालिए। कोशिश कीजिए सेंधा नमक डालिए, नहीं तो फिर आप जो सामान्य नमक होता है वो आप डाल लीजिए। उसको अच्छी तरह मिला लीजिए, नमक घुल जाए। उसके बाद आप उसको ऐसे एक कांच की बॉटल में डालकर रख लीजिए और उसको थोड़ा सा अच्छी तरह हिला लीजिए। और अगर संभव हो तो आप उसको धूप में रखिए, अगर नहीं तो आप उसी दिन से आप खाने लग सकते हैं। तो इसको आप दोपहर के खाने के साथ और रात के खाने के साथ, इस जैसे हम अचार खाते हैं वैसे एक कुछ टुकड़े लेकर इसको चबा चबा कर रोटी के साथ या चावल के साथ आप खाइए, जैसे हम सैलड खाते हैं। तो ये हो गया दूसरा उपाय। अब तीसरा उपाय ये है कि आप दोनों को, अदरक और हल्दी को समान मात्रा में लेकर उसका छिलका उतारिए, अच्छी तरह धोइए और उसको अच्छी तरह से कद्दूकस कर लीजिए, उसको ग्रेट कर लीजिए। और उनको अभी कोई कढ़ाई में, कोई बर्तन में उसको थोड़ा सा तेल डाल के, जैसे हम अचार बनाते हैं उसे, उसमें जीरा, राई और मेथी का छौंक लगाइए, तड़का लगाइए। और ये जो हमने घिस के रखा है अदरक और हल्दी, इसको आप उसमें डाल दीजिए। डालकर उसमें आप नमक डालिए और चाहो तो एकदम सामान्य मात्रा में थोड़ी सी आप मिर्च भी डाल सकते हैं। और उसको अच्छी तरह से मिलाइए, कुछ देर उसको ढक के रखिए ताकि उसका थोड़ा पानी सूख जाए। और उसके बाद आप खोल के जब देखते हो कि पानी सूख गया, थोड़ा सा गल गया, तब आप उसको ठंडा होने दीजिए। फिर आप ऐसी बॉटल में डाल के उसको रख लीजिए और आप रोटी के साथ, चावल के साथ, जब भी आप खाना हो दोपहर में, रात में, तो उसको अचार की तरह खाइए।
तो ये और एक चौथा उपाय भी है, वो है कि आप अगर कच्ची हल्दी आपके पास नहीं है तो आप जो हल्दी का पाउडर होता है वो आप ले लीजिए, आधा चम्मच, और उसमें आप 1 चम्मच शहद मिलाइए और थोड़ा सा अदरक का रस आप मिला सकते हैं। उसको मिलाकर आप उसको चाट के खाइए, और 1 चुटकी काली मिर्च भी आप डाल सकते हैं। इसको मिलाकर आप उसको चाट के खाइए, जो आपके गले के लिए भी बहुत अच्छा है। ये चारों उपाय आपको सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, एलर्जी और कोई भी यानी इन्फेक्शन से आपको बचाए रखेंगे, और अगर हो गया तो वो आपको बहुत जल्दी उससे आपको मुक्ति मिलेगी। और रेगुलर बेसिस पे आप इसको खाते रहिए, जैसे मौसम बदला आप खाते रहिए, देखेंगे आप एकदम निरोग रहेंगे। तो ये सारे उपाय कीजिए और मौसम का पूरा मज़ा लीजिए। और ठंडी का साल में 2 बार आता है, एक तो जब हम सर्दी से गर्मी की ओर जाते हैं, और एक बार जब हम गर्मी से सर्दी की ओर जाते हैं। तो कभी बारिशों में भी ये सब समस्याएं होती है, और किसी किसी को तो सारा साल ये समस्याएं होती हैं। तो आप सारा साल भी आप इसको खा सकते हैं अपने प्रकृति के हिसाब से, तो और अपने ज़रूरत के हिसाब से आप जब आपको लगता है आवश्यक है तो आप ये सब खाइए। और एकदम सरल उपाय है, इसका पूरा आप उपयोग कीजिए और स्वस्थ रहिए। और मिलते हैं अगले वीडियो में, और आपके कमेंट्स और आपके जो भी सुझाव है वो ज़रूर आप दीजिए। तो मिलते हैं अगली बार। नमस्ते।